बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाजरीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज मैं खांसी के बारे में बताऊंगी क्योंकि खांसी जो है मौसम चेंज हो चुका है, सर्दी शदीद हो चुकी है और बच्चे बहुत परेशान होते हैं। खांसी इतनी शिद्दत पकड़ जाती है रात के टाइम के बंदा मजबूर हो जाता है कि बच्चों को क्या दें इस टाइम, या बड़ों को खांसी इतनी हो जाती है कि आप परेशान हो जाती हैं। तो नाज़रीन, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आप अपने किचन में जाएं, आपके घर में किचन मौजूद है और इसमें आपका किचन ही एक दवाखाना है। अगर आप किचन में से ये चीज़ें जो रखी हैं आपके घर में, जो आप इस रोज़मर्रा इस्तेमाल करती हैं, तो इनका आपको फ़ायदा नहीं पता कि इनसे क्या चीज़ों से आपकी बीमारी दूर होती है। तो वो चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगी कि आपने इन चीज़ों से कैसे अपनी बीमारी को दूर करना है। नाज़रीन, सबसे पहले आपने क्या करना, बड़ी इलायची की आपने जो है ये बड़ी इलायची, जैसे आपने इसके दाने खोल कर अंदर से 7 दाने गिन के निकाल लेने हैं। जैसे ये दाने हैं, ये देखें 7 दाने आपने गिन लेने हैं। तो 7 दाने जब आप गिन लें तो इनको अच्छी तरह कूट लें, इनका पाउडर बनाएं अच्छी तरह। तो आपने शहद लेना है, खालिश शहद होना चाहिए। तो आपने शहद के अंदर इनको कुटी हुई को, बड़ी इलायची को शहद के अंदर 1 चम्मच शहद के अंदर इनको मिक्स कर लेना है। मिक्स करके आपने उसी वक्त जिसको खांसी हो रही है घर के किसी भी अफराद को, तो आपने उनको वो चम्मच जो है शहद का और ये जो बड़ी इलायची है, इनका जो पाउडर बनाया है आपने 7 दानों का, तो वो आपने शहद के अंदर मिक्स करके उसी वक्त जो है मरीज़ को देना है। तो ये नाज़रीन, जब आप मरीज़ को देंगे तो उनकी जो खांसी है उसी वक्त आप देखेंगे थोड़ी देर के बाद खांसी का ख़ात्मा हो चुका होगा और मरीज़ जो है सुकून से सो जाएगा। तो नाज़रीन, आप जब तक डॉक्टर के पास जाएं, दवाएं लाएं, इतनी परेशान होते हैं आप, तो इससे बेहतर ये है कि आपके किचन में चीज़ें मौजूद हैं और उसी वक्त आप ये दवाई बनाकर अपने मरीज़ को दे सकते हैं। उसी वक्त जो है आपको फ़ायदा होगा मरीज़ को, क्योंकि आपको भी जो है परेशानी से बचेंगे आप लोग। इसके ऊपर फिर आपने पानी नहीं पिलाना, मरीज़ को सुला देना है और पानी नहीं पीना। अगर दिन में आपको खांसी किसी बच्चे को या बड़ों को उठ रही है बहुत ज़्यादा, तो आप दिन में ये चीज़ खिला सकते हैं, मगर उसके बाद आधे घंटे बाद पानी दे सकते हैं, क्योंकि उसी वक्त पानी पी लेंगे तो इस दवाई का असर नहीं रहेगा। और खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना है। खट्टी चीज़ों से खांसी बहुत ज़्यादा जो है शिद्दत पकड़ती है। नाज़रीन, खट्टी चीज़ों से आपने बस परहेज़ कराना है। बाकी आप जो चीज़ें घर की अल्लाह ताला की नेमतें हैं वो आप खाएं। और सर्दी का मौसम है और ठंडी चीज़ों का भी थोड़ा आपने परहेज़ करवा लेना जब तक खांसी है, जब तक आप ये मेरी दवाई खा रहे हैं। तो नाज़रीन, आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। आप घर में अपनी चीज़ें बनाएं और उसी वक्त अपने हाथ की बनी हुई अपने घर की चीज़ें हैं उसी वक्त आप बनाकर दे सकते हैं। बाज़ार की जो है पिसी हुई चीज़ें मत लाएं, घर में लाएं, उनको कूटें, पीसें और ख़ुद अपनी दवाई को तैयार करें। नाज़रीन, बाज़ार में ये कुटी हुई सब चीज़ें मिलती हैं, मगर उनका फ़ायदा जब भी होगा जब आप ये साबुत चीज़ें लाकर ख़ुद पाउडर बनाएंगी। इसी तरह जो है आपका मरीज़ बिल्कुल ठीक होगा। अगर आप पिसी हुई चीज़ें लाएंगे, आपको कुछ पता नहीं कि उसके अंदर क्या ऐड किया हुआ है, तो इसलिए आप मरीज़ को जब देने लगें तो अपने हाथ से पीस कर, कूट कर, बना कर अच्छी तरह फिर आप मरीज़ को दें, ताकि आपको पता हो कि हम क्या चीज़ अपने मरीज़ को दे रहे हैं। अगर आप अपने मरीज़ की तंदुरुस्ती नाज़रीन चाहते हैं तो अपने घर में कूटें, पीसें, जिस तरह मैं आपको बताती हूँ उसी तरह ही आपने बनाकर देना है। तो मरीज़ को शफा याब हो जाएगा और आप भी रिलैक्स हो जाएंगे, आपको परेशानी नहीं होगी। तो ये ज़्यादातर खांसी रात को बहुत ज़्यादा शिद्दत पकड़ती है, दिन में तो जो है कम होती है। दिन में भागता दौड़ता है इंसान और उसमें जो है इतनी महसूस नहीं होती बीमारी जितनी कि रात को, जैसे कान दर्द बहुत शिद्दत, रात को कान दर्द हो जाता है, दाढ़ में दर्द बहुत शदीद रात को ही होता है। और इसके अलावा खांसी जो है वो भी रात को बहुत ज़्यादा जो है शिद्दत पकड़ती है। और भी बीमारियाँ हैं वो भी ज़्यादा रात को महसूस होती हैं। तो मैं आपको इसीलिए सारी चीज़ें आपके किचन की बताती हूँ ताकि आपको रात को परेशानी ना हो। मेरे मरीज़ों को अल्लाह ताला सेहत दे ताकि वो अपने जो है अगर कोई बीमारी खुदा न खास्ता आ भी गई है तो मरीज़ जो हैं अपने घर में ये नुस्खे जो है बनाएं और इस्तेमाल करें। तो मैं भी यही चाहती हूँ कि आपको घरेलू चीज़ें बताऊँ ताकि आपको फ़ायदा हो।
تو ناظرین اپنا جو ہے یہ جو چیزیں میں آپ کو بتاتی ہوں یہ میری آزمودہ ہوتی ہیں. میں خود اپنے بچوں کو کبھی کوئی بچے موسم کی چینجنگ کی وجہ سے بیمار ہو جاتے ہیں تو میں اسی طرح ہی ان کو جو ہے بنا کر دیتی ہوں. تو ناظرین میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور میری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کرنا ہے. کل ان شاء اللہ تعالیٰ بہت اچھی خاص ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تو باجی پریم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.